सर्दियाँ आ चुकी है, ठंड कड़ाके की पड़ रही है, तो इसमें बच्चे बड़े बीमार बहुत हो रहे हैं सर्दी खांसी जुकाम से। तो चलिए आज गुड़ की चाय बनाना बताएंगे जो कभी नहीं फटेगी और बहुत राहत मिलती है इस चाय को पीने से। तो एक घरेलू नुस्खा है, इसको ज़रूर फॉलो कीजिएगा और वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने पैन रखा है गैस पे और इस पैन के अंदर 2 कप पानी डालेंगे। ये ठंडा ताज़ा पानी है। पानी में उबाल जब आ जाए तब इसमें हम गुड़ डाल देंगे थोड़ा सा, और ये गुड़ मेल्ट होने चाहिए अच्छी तरीके से। इस बात का ध्यान रखिएगा गुड़ की चाय बनाते समय, खासकर गुड़ हमारा अच्छी तरीके से मेल्ट हो जाए। अब इसके अंदर हम डालेंगे चाय पत्ती। चाय पत्ती जो भी आपके पास है, चाहे जिस कंपनी की, वही आप लीजिए। और अच्छी तरीके से चाय हमारी खौल रही है, ये 2-3 मिनट पकनी चाहिए। तो इसके अंदर थोड़े मसाले लिए हैं डालने के लिए। ये 1 इंच अदरक का टुकड़ा है, मैंने काट लिए हैं इसे लंबे लंबे पीस में। और 6-7 तुलसी का पत्ता है और 3 हरी इलायची है छोटी वाली। इसे हम खरबट्टे में कूटेंगे, कुचरेंगे, जो भी आप कहते हैं। तो सबसे पहले हम इलायची और तुलसी की पत्ती को कूट लेते हैं बढ़िया से, अच्छी तरीके से कूटिएगा। और इसके अंदर हम अदरक डालकर कूट लेते हैं। एकदम पेस्ट जैसे बनाना है कूट कर इसे। इस तरीके से चाय बनाइएगा, खासकर ध्यान देकर जिन जिन बातों का हमने ध्यान बताया है, तो आपकी गुड़ की चाय कभी भी नहीं फटेगी। हम लोग तो गुड़ की चाय ही पीकर बड़े हुए हैं। तो ये देखिए पेस्ट जैसा बन चुका है, चाय 3 मिनट बॉईल हो चुकी है। अब इसके अंदर हम वही पेस्ट डाल देते हैं अदरक वाला, और ये भी 2-3 सेकंड पक जाए अच्छी तरीके से। गुड़ मेल्ट होना चाहिए, चाय बॉईल होनी चाहिए, खूब बॉईल होता रहे। अब चलिए दूध को पका लेते हैं दूसरी तरफ गैस पे। तो हमने यहाँ पर 2 कप दूध लिया है, ये देखिए बॉईल आ चुका है। अब गैस का फ्लेम धीमा कर देंगे चाय के नीचे, ये हमने फ्लेम धीमा कर दिया है। अब 2 कप इसमें गरम गरम दूध डालेंगे। 2 कप पानी लिया था मैंने और सेम 2 कप दूध लिया है। आपके पास जो भी बर्तन है उससे मेजरमेंट कर लीजिएगा। अब इसको हम बॉईल करेंगे 2-3 मिनट और अच्छी तरीके से। आगे आपको दिखाएंगे कि हमारी चाय फटी कि नहीं फटी, और आप लोग देखते रहिए दोस्तों। चाय अच्छी तरीके से बॉईल हो रही है। तो अब दिखाते हैं हम आपको, 2-3 मिनट हो चुके हैं बॉईल होते हुए। देखिए हमारी कहीं भी चाय फटी नहीं है। घरेलू नुस्खा है ये, इस नुस्खे को ज़रूर अपनाइएगा, चाय आपकी कभी भी नहीं फटेगी। और गुड़ की चाय बनाकर इस ठंड में बच्चों को, बड़ों को, बुजुर्ग को, सबको पिलाइए। सर्दी खांसी जुकाम से राहत मिलेगा। तुलसी का पत्ता, अदरक और काली मिर्च, लौंग, जो भी आपके पास है सब डाल के बनाइए और बहुत फ़ायदेमंद है। गले का खराश और बलगम सब दूर हो जाएगा। कितना भी पुराना बलगम जमा हो सब छट जाएगा इस चाय को पीने से। तो ज़रूर बनाइएगा, एंजॉय कीजिएगा। हमने चाय को छान लिया है, चाय बहुत अच्छी बनके तैयार हुई है। वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, क्लिक कीजिएगा दोस्तों। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लोगों तक पहुँचे, इसका फ़ायदा उठाएं लोग और स्वस्थ रहें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। बाय बाय दोस्तों।